गोरखपुर में दिल्ली से हूँ और आज मैं बात करने आई हूँ मेरे बारे में। मैंने बहुत हेल्थ इशू को झेला है। मैं लगभग 4 साल 5 साल से बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे बीमार रही हूँ। खांसी मेरी जो 2 साल से बंद नहीं हो रही थी और दूसरा मैं वीकनेस इतनी वीकनेस कि मुझे समझ में नहीं आता था कि भाई मैं ज़िंदा भी क्यों हूँ और कैसे हूँ, क्योंकि हर टाइम गिरा सा रहना, कोई काम ना कर पाना, सिर्फ रोना आना कि भाई क्या करूँ कैसे करूँ, और होता कुछ नहीं था। फिर मेरी लाइफ में ये आया, सॉरी, ये है सेलोजन। सेलोजन जो है वो अगर जादू कहूँ तो वो बहुत कम वर्ड होगा, लेकिन वाकई में